हेलो दोस्तों, मैं आ रखा हूँ आज एलडीसी का। जैसा कि आपको पता है टाइपिंग डेट चल रहा है, तो हम स्टूडेंट से बात कर रहे हैं कैसा रहा इनका टाइपिंग डेट। सर आपका टाइपिंग डेट कैसा रहा? और मैं ये पूछ रहा हूँ सर, आपने टाइपिंग डेट अच्छे से तैयारी की होती है, काफ़ी टाइम से आपको टाइम मिला था पहले डेट देने का। टाइपिंग डेट कैसी करेक्ट की थी आपने? मैंने वहीं लोकल डेली टाइपिंग स्पीड अच्छी थी आपकी, मतलब आप में बोल रहे हो। हिंदी और इंग्लिश में आपको दिक्कत तो नहीं आई सर? इंग्लिश तो बढ़िया थी, मेरी हिंदी में कंप्यूटर में आपको कोई वहाँ पे सिस्टम में कोई दिक्कत तो नहीं आई कि भाई? सिस्टम में स्टार्टिंग में एक बार कंप्लीट ये बोल रहे हैं कि सिस्टम में दिक्कत आई थी, मतलब हाईकोर्ट को अच्छे से अरेंजमेंट करना चाहिए था सिस्टम का। भाई क्या लगता है आपको, होगा नहीं होगा? बेस्ट लक हमारी ओर से क्लास 20 राजस्थान की टीम से।